अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं शराफत अली हुसैन आपके लिए लेकर आए नई वीडियो। आज का आगाज़ शुरू करते हैं। आज हम सीखेंगे बिट्ज़र एसी कंप्रेसर को खोलने का तरीका और किस तरीके के साथ इसका चैमर खोला जाता है और किस तरीके के साथ इसका हेड खोले जाते हैं। बिट्ज़र इसको बोल्ट 4 जो हैं वो छोटे लगे होते हैं और 6 जो हैं वो बड़े लगे होते हैं। ये बड़े बोल्ट हैं और ये छोटे बोल्ट हैं। क्योंकि इधर कम कसाई कम जगह है तो इधर छोटे बोल्ट है, इधर जगह ज़्यादा है बोल्ट की, मतलब हेड की ऊंचाई ज़्यादा है तो इस वजह से इधर बोल्ट भी बड़े दिए हैं। जहाँ ऊंचाई कम है वहाँ छोटे बोल्ट दिए। ये 17 के बोल्ट लगे होते हैं इसको और एक इसके अंदर वाशल होती है। ये इसका वॉल प्लेट जो कि कंडीशन तो बिल्कुल ओके है और ये इसका जॉइन है, ये जॉइन और ये जॉइन। डस्ट वगैरह से इनको महफूज रखने के लिए हमने ये ऊपर इसके इन्वाइलप के अंदर डाल दिया ताकि इसको कचरा वगैरह, कोई मट्टी वगैरह, डस्ट इसकी भी कंडीशन बिल्कुल ठीक है। और इसको मसला क्या है, इसको मसला इसके ना डिस्चार्ज का जहाँ पे मेन पाइप लगते हैं इधर, और इनकी चूड़ियाँ जो वो स्लिप हो गई हैं जिसकी वजह से हमने खोलना पड़ा। और एक दफ़ा इसकी सफाई हो जाएगी, सर्विस हो जाएगा। और दूसरी बात कि इसका बुश लग जाएंगे प्रॉपर तरीके के साथ।
अब हम सीखेंगे इसका चैमर किस तरह खोला जाता है। और हम पहले इसके बोल्ट अलग कर देंगे। और गन के साथ थोड़े इजीली खुल जाते हैं और वक्त भी कम लगता है। और हम देखेंगे इसके अंदर से कोई मैल वगैरह तो नहीं निकलती। ये इसलिए लगाई है, इसको हथौड़ी की एक सेट के जैन टूटे ना, अक्सर होता है कि आप जब खोल रहे हैं तो जैन टूट जाता है, जिसकी वजह से दोबारा जैन नहीं आपके पास अवेलेबल होता और मसला होता है। हम इसकी वजह से हमने इसको खोला। ये भाईजान ये इसको खोलने का तरीक़ाकार है। और जिस भाई को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और इंशाल्लाह अब हम इसके पिस्टन सीखने का तरीका सीखेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम वो आपको बताएंगे।